Hello students, welcome to online sessions of Giri Tutorial. In today's session, we are going to discuss about profession. See, profession is also part of an economic activity. Profession bhi kya hai? Economic activity ka hi ek part hai. Economic activity classified hui thi. Economic activities, humko pata hai, economic activities is all those activities which is where a person is engaged to earn profit, to earn money. Profession is also part of economic activity. Profession is that part of economic activity under which a person uses his educational knowledge, special skill to render services for earning some income. For example, doctor, lawyer, chartered accountant. See, first thing you have to remember is profession is also part of economic activity, and it is that part of economic activity where a person is using his skills, educational knowledge and special skill to render service. Here a person is rendering service for earning some income. Yahan pe person jo hai wo apne skills and knowledge use kar raha hai to render, to provide service so that he can earn some income. For example, doctor, lawyer, chartered accountant, etc. Now, next is features, characteristics of profession. First one is aim. Every profession is practiced for earning money. Also, they render services to their client and solve their problem. Every profession is practiced for earning money. See, profession जो है वो भी money earn करने के लिए practice होता है. यहाँ पे जो person है वो अपने skills use करके, अपना knowledge use करके service render करता है. In return, he get money. He also, they also render services to their client and solve their problem. यहाँ पे वो लोग services क्या करते हैं, render करते हैं अपना knowledge, अपने skills use करके, सामने वाले की problem solve करके, and उसके बाद they earn money. अभी for example, doctor जो है वो patient को service provide करता है and उसकी problem को दूर करता है and in return he get money. In short, we can say, though it is an economic activity, it is also practice. Profession is practice for earning money. Next is qualification. A profession can be practice only acquiring required qualification. Each profession has a certain set of body of knowledge. This knowledge has to be acquired only by systematic and formal training. One cannot practice profession unless this knowledge is acquired. See, a profession can be practiced. If you want to practice as a doctor, you have to get the degree, and you have to get the degree from a recognized institution. You have to acquire the systematic and formal training, and you have to get the knowledge. There is certain set of body of knowledge which you should have, which you should acquire. Then only you can practice medical as your profession. You cannot practice profession unless this knowledge is acquired. See, in every profession there is certain set of body of knowledge. अगर आपको medical, अगर आपको as a doctor practice करना है, तो आपको MBBS या BDS करना ही है किसी recognized institution से. आपको वहाँ पे knowledge acquire करना है, training, formal training लेनी है, and after that only आप वो profession को practice कर सकते हो. तो अगर आपको एज अ डॉक्टर आपको प्रैक्टिस करना है, तो यू हैव टू गेन दिस नॉलेज. आपको वो नॉलेज जो है वो एक्वायर करना पड़ेगा, वो क्वालिफिकेशंस आपको एक्वायर करनी पड़ेगी, एंड आफ्टर दैट ओनली यू कैन प्रैक्टिस द पर्टिकुलर प्रोफेशन. नेक्स्ट इज फाइनेंशियल रिटर्न. प्रोफेशनल गेट फीस इन एक्सचेंज ऑफ देयर सर्विसेज. इनकम रिसीव बाय प्रोफेशनल इज नॉट फिक्स्ड. प्रोफेशनल कैन बी एम्प्लॉयड इन एनी ऑर्गेनाइजेशन और सेल्फ एम्प्लॉयड. A working chartered accountant gets salary, but those who practice privately is self-employed get fees. So professionals होते हैं, they get fees in exchange of their services. उनको fees मिलती है. And the income received by professional is not fixed. Their income is not fixed. See, they can also be employed. They can also be an employee in an organization. वो लोग कहीं पे एम्प्लॉय, एज ए एम्प्लॉय भी काम कर सकते हैं और सेल्फ एम्प्लॉयड भी है. मतलब अगर अगर आप चार्टेड अकाउंटेंट हो, आप
किसी कंपनी के लिए एज अ चार्टर्ड अकाउंटेंट आप काम कर रहे हो, तो आप वहां पे एम्प्लॉयर हो, बट आपने आपका खुद का आपका ऑफिस है, तो आप क्या हो, सेल्फ एम्प्लॉयड हो. तो देखो यहाँ पे एग्जाम्पल भी है, अ वर्किंग चार्टर्ड अकाउंटेंट गेट सैलरी बाय दोस हु प्रैक्टिस प्राइवेटली, दैट इज सेल्फ एम्प्लॉयड गेट फीस. इफ यू आर वर्किंग इन सम कंपनी, देयर यू विल गेट सैलरी. ओके, अगर आप किसी कंपनी के लिए काम कर रहे हो तो वहां पे आपको सैलरी मिलेगी, बट इफ यू प्रैक्टिस ऑन योर ओन, अगर आप प्राइवेटली प्रैक्टिस कर रहे हो, तो दैट इज सेल्फ एम्प्लॉयड एंड हियर यू गेट फीस. नेक्स्ट इज कैपिटल. प्रोफेशन कैन बी प्रैक्टिस इंडिपेंडेंटली और प्रोफेशनल कैन वर्क अंडर समवन. इंडिपेंडेंट प्रैक्टिसिंग प्रोफेशनल रिक्वायर ह्यूज कैपिटल फॉर सेटिंग अप देयर प्रैक्टिस. सी, ये अभी हमने पढ़ा है कैपिटल की रिक्वायरमेंट. अगर आप एज अ चार्टर्ड अकाउंटेंट अगर आप किसी कंपनी में ज्वाइन कर रहे हो, तो कैपिटल की रिक्वायरमेंट नहीं होगी, बिकॉज यू आर वर्किंग फॉर सम कंपनी. बट इफ यू वॉन्ट टू प्रैक्टिस ऑन योर ओन, अगर आपको इंडिपेंडेंटली प्रैक्टिस करना है, तो यहाँ पे आपको वो सेटअप करने के लिए आपको कैपिटल की रिक्वायरमेंट जो है वो ज्यादा होगी. फॉर एग्जाम्पल, अगर आप एज ए डॉक्टर, आप किसी और डॉक्टर, आप किसी हॉस्पिटल में काम कर रहे हो, तो कैपिटल की रिक्वायरमेंट वहां पे नहीं होगी. बट इफ यू वॉन्ट टू प्रैक्टिस ऑन योर ओन, इफ यू वॉन्ट टू स्टार्ट योर ओन क्लिनिक, तो यहाँ पे आपको कैपिटल की रिक्वायरमेंट होगी, ह्यूज कैपिटल की रिक्वायरमेंट होगी. नेक्स्ट इज रजिस्ट्रेशन एंड मेंबरशिप. दिस वन इज वेरी इंपॉर्टेंट. सम प्रोफेशन हैव अ काउंसिल विच रेगुलेट द एक्टिविटीज ऑफ प्रोफेशनल. दिस प्रोफेशनल हैव टू रजिस्टर देम सेल्फ विद देयर रिस्पेक्टिव काउंसिल एंड गेट सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस. फॉर एग्जाम्पल, बार काउंसिल ऑफ इंडिया फॉर लॉयर, ICAI फॉर चार्टर्ड अकाउंटेंट्स, इंडियन मेडिकल एसोसिएशन फॉर डॉक्टर एक्सेट्रा. द कोड ऑफ कंडक्ट मेंशन बाय द रिस्पेक्टिव काउंसिल मस्ट बी स्ट्रिक्टली फॉलोड बाय एवरी प्रोफेशनल. एवरी प्रैक्टिसिंग प्रोफेशनल हैज टू एक्वायर मेंबरशिप फ्रॉम द रिस्पेक्टिव काउंसिल. सी, सम प्रोफेशन हैव अ काउंसिल विच रेगुलेट द एक्टिविटीज ऑफ प्रोफेशनल. सी, देर आर सम प्रोफेशन, फॉर एग्जाम्पल जो मेडिकल है, लॉयर है, ये जो प्रोफेशन है, यहाँ पे एक काउंसिल है, अ सिस्टम, यू कैन से देर इज अ एसोसिएशन विच रेगुलेट, विच फॉर्मुलेट रूल्स एंड रेगुलेशन फॉर द एक्टिविटीज ऑफ दिस प्रोफेशनल. दिस प्रोफेशनल हैव टू रजिस्टर देम विद देयर रिस्पेक्टिव काउंसिल एंड गेट सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस. सी, एज सुन एज आपने आपका कोर्स कंप्लीट हो गया है, नाउ यू कैन स्टार्ट. समझो फॉर एग्जाम्पल, आपने लॉ की डिग्री ले ली है, आप एज ए लॉयर, आपकी लॉ की डिग्री जो है वो कंप्लीट हो गई है, बट बिफोर स्टार्टिंग द प्रैक्टिस यू हैव टू गेट योर सेल्फ रजिस्टर्ड. आपको प्रैक्टिस स्टार्ट करने से पहले आपको जो आपका काउंसिल है, फॉर एग्जाम्पल लॉयर्स के लिए बार काउंसिल ऑफ इंडिया है, देयर यू हैव टू रजिस्टर योर सेल्फ एंड गेट सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस. वहां पे आपको खुद को रजिस्टर करना है, तब वो लोग आपको सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस प्रोवाइड करेंगे, एंड आफ्टर दैट यू कैन स्टार्ट योर प्रैक्टिस. यहाँ पे कुछ प्रोफेशंस है ऐसे हैं जहाँ पे दे हैव अ सिस्टमैटिक बॉडी, दे हैव अ एसोसिएशन, जहाँ पे आपका आपको खुद को रजिस्टर करवाना बहुत इंपॉर्टेंट होता है, एंड आफ्टर दैट ओनली यू कैन स्टार्ट योर प्रैक्टिस. अभी यहाँ पे देखो दिया है, बार काउंसिल ऑफ इंडिया फॉर लॉयर, लॉयर्स के लिए बार काउंसिल ऑफ इंडिया है, ICAI फॉर चार्टर्ड अकाउंटेंट, CA जो CA होते हैं उनके लिए ICAI है, इंडियन मेडिकल एसोसिएशन फॉर डॉक्टर्स, अगर आपको एज ए डॉक्टर प्रैक्टिस करना है तो इंडियन मेडिकल एसोसिएशन. द कोड ऑफ कंडक्ट मेंशन बाय द रिस्पेक्टिव काउंसिल मस्ट बी स्ट्रिक्टली फॉलोड बाय एवरी प्रोफेशनल. एवरी प्रैक्टिसिंग प्रोफेशनल हैव टू एक्वायर मेंबरशिप ऑफ द रिस्पेक्टिव काउंसिल. आपको वहां पे रजिस्ट्रेशन इज ऑल्सो कंपल्सरी. आपको आपके रिस्पेक्टिव काउंसिल में यू हैव टू गेट योर सेल्फ रजिस्टर्ड, एंड आफ्टर दैट व्हेन यू विल स्टार्ट योर प्रैक्टिस, आफ्टर स्टार्टिंग योर प्रैक्टिस यू हैव टू फॉलो द रूल्स गाइडलाइंस गिवन बाय द रिस्पेक्टिव काउंसिल वेरी स्ट्रिक्टली. इट शुड बी फॉलोड बाय एवरी प्रोफेशनल. आपको वो स्ट्रिक्टली आपको क्या करना है, फॉलो करना है उनकी गाइडलाइंस, जो वो गाइडलाइंस प्रोवाइड करेंगे आपको वो फॉलो करना है. नेक्स्ट इज नो ट्रांसफरेबिलिटी. प्रोफेशन कैन नॉट बी ट्रांसफर्ड टू अदर पर्सन ऑन द विल ऑफ प्रोफेशनल. फॉर एग्जाम्पल, अ डॉक्टर कैन नॉट ट्रांसफर हिज मेडिकल प्रैक्टिस टू हिज सन और डॉटर हु हैज नॉट कम्प्लीटेड कंसर्न मेडिकल एजुकेशन. प्रोफेशन जो होता है, इट इज नॉट, इट कैन नॉट बी ट्रांसफर्ड.
टू अनदर पर्सन ऑन द विल ऑफ द प्रोफेशनल। यहाँ पे तो एग्जाम्पल भी बहुत रेलिवेंट एग्जाम्पल दिया है, और डॉक्टर कैन नॉट ट्रांसफर हिज मेडिकल प्रैक्टिस टू हिज सन और डॉटर अनलेस एंड अंटिल दे हैव कंप्लीटेड कंसर्न मेडिकल एजुकेशन। अभी फॉर एग्जाम्पल फादर इज अ डॉक्टर, तो फादर अपना जो प्रैक्टिस है वो सन या डॉटर को अपना ट्रांसफर नहीं कर सकता अनलेस एंड अंटिल उनका जो सन डॉटर है उन्होंने वो कोर्स जो है एजुकेशन जो है वो कंप्लीट की है। वेरी सिंपल टर्म वी कैन से दैट प्रोफेशन इज नॉन ट्रांसफरेबल, प्रोफेशन ट्रांसफरेबल नहीं है ऑन द विल ऑफ द प्रोफेशनल, प्रोफेशनल की इच्छा से वो प्रोफेशन जो है वो ट्रांसफरेबल नहीं होता है अनलेस एंड अंटिल द पर्सन इज ऑल्सो इन द सेम फील्ड एंड ही हैज ऑल्सो कंप्लीटेड कंसर्न एजुकेशन। नेक्स्ट इज नेचर ऑफ वर्क, प्रोफेशनल चार्ज फीस इन एक्सचेंज ऑफ एक्सपर्ट सर्विसेस। एग्जाम्पल एन आर्किटेक्ट डिजाइन द लेआउट ऑफ ऑफिस फॉर फीस। सी द नेचर ऑफ वर्क इज दे प्रोवाइड एक्सपर्ट सर्विसेस इन द एक्सचेंज ऑफ फीस, प्रोफेशनल चार्ज फीस इन एक्सचेंज ऑफ एक्सपर्ट सर्विसेस। फॉर एग्जाम्पल एन आर्किटेक्ट डिजाइन द लेआउट ऑफ ऑफिस फॉर फीस, जो आर्किटेक्चर है वो आर्किटेक्चर जो है वो ऑफिस का लेआउट डिजाइन करता है एंड इन एक्सचेंज इन रिटर्न ही गेट फीस। तो यहाँ पे जो प्रोफेशनल है वो एक्सपर्ट सर्विस प्रोवाइड करता है एंड इन द एक्सचेंज उसको फी मिलता है। नाउ लेट्स हैव अ क्विक रिकैप। प्रोफेशन, प्रोफेशन इज दैट पार्ट ऑफ इकोनॉमिक एक्टिविटी अंडर विच अ पर्सन यूजेस हिज नॉलेज स्किल टू रेंडर सर्विस फॉर अर्निंग सम इनकम। प्रोफेशन एक ऐसा इकोनॉमिक एक्टिविटी है जहां पे जो पर्सन है वो अपना स्किल यूज करता है, नॉलेज यूज करता है टू रेंडर सर्विस एंड इन रिटर्न ही गेट ही अर्न सम इनकम, इन रिटर्न ही गेट फीस एंड अर्न सम इनकम। फॉर एग्जाम्पल डॉक्टर, लॉयर, चार्टर्ड अकाउंटेंट। फर्स्ट वन इज एम, एवरी प्रोफेशन इज प्रैक्टिस फॉर अर्निंग मनी, बट हियर यू हैव टू प्रोवाइड गुड सर्विसेस एंड यू हैव यू शुड ऑलवेज सॉल्व दैट प्रॉब्लम। सी जो प्रोफेशन है ये इट फॉर एग्जाम्पल जो प्रोफेशन है इट इज एन इकोनॉमिक एक्टिविटी। वी ऑल नो दैट मेन एम बिहाइंड स्टार्टिंग अ प्रोफेशन, योर मेन एम ऑफ प्रैक्टिसिंग सम प्रोफेशन इज टू अर्न प्रॉफिट, बट हियर यू शुड मेक श्योर दैट द सर्विसेज विच यू आर प्रोवाइडिंग इट शुड बी क्वालिटेटिव सर्विस। यहाँ पे प्रॉफिट अर्न करना, अर्निंग मनी इनका एम है, बट उसके साथ साथ जो भी सर्विसेज आप प्रोवाइड कर रहे हो यू हैव टू प्रोवाइड गुड सर्विसेज। फॉर एग्जाम्पल अगर आप डॉक्टर हो तो यू हैव टू ट्रीट योर पेशेंट, यू हैव टू ट्रीट योर पेशेंट इन अ वेरी गुड मैनर ताकि वो उसकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाए। नेक्स्ट है क्वालिफिकेशन। अ प्रोफेशन कैन बी प्रैक्टिस्ड ओनली आफ्टर एक्वायरिंग रिक्वायर्ड क्वालिफिकेशन। रिक्वायर्ड क्वालिफिकेशन के बाद ही आप क्या कर सकते हो, आप एज अ आप किसी प्रोफेशन को प्रैक्टिस कर सकते हो। नेक्स्ट इज फाइनेंशियल रिटर्न। हियर यू गेट फीस इन एक्सचेंज ऑफ योर सर्विसेज। यहाँ पे आपको फीस मिलता है आपके सर्विसेज के एक्सचेंज में। नेक्स्ट इज कैपिटल। सी अगर इफ यू हैव डिसाइडेड टू प्रैक्टिस ऑन योर ओन, अगर आप इंडिपेंडेंटली खुद से अगर आप सेल्फ प्रैक्टिस कर रहे हो तो आपको कैपिटल की जो रिक्वायरमेंट है बहुत ज्यादा है, बट अगर आप किसी के यहाँ पे एम्प्लॉय, अगर आप एज एम्प्लॉय काम करोगे तो कैपिटल की रिक्वायरमेंट नहीं होगी। तो प्रोफेशन कैन बी प्रैक्टिस इंडिपेंडेंटली और प्रोफेशनल कैन वर्क अंडर समवन। इफ यू आर प्रैक्टिसिंग इंडिपेंडेंटली देन यू रिक्वायर देयर इज अ नीड ऑफ ह्यूज कैपिटल फॉर सेटिंग अप हिज प्रैक्टिस। नेक्स्ट इज रजिस्ट्रेशन एंड मेंबरशिप। सम प्रोफेशन हैव अ काउंसिल विच रेगुलेट एक्टिविटीज ऑफ प्रोफेशनल, सो इट इज मैंडेटरी, इट इज कंपल्सरी फॉर एवरी पर्सन, फॉर एवरी प्रोफेशनल टू रजिस्टर देमसेल्फ with the respective council and get the certificate of practice. And after registering yourself, after starting your practice, you have to strictly follow the rules, regulation mentioned in the council, mentioned by the council. Next is non-transferability. Profession cannot be transferred to other person on the will of professional. Next is nature of work. Professional charges fees in exchange of expert services. जो प्रोफेशनल है वो एक्सपर्ट सर्विसेज के एक्सचेंज में फीस चार्ज करता है। आई होप इट इज वेरी क्लियर, ये टॉपिक बहुत क्लियर है आपके लिए। विद दिस आई वुड लाइक टू एंड माय सेशन। थैंक यू।